हेलो दोस्तों, क्या सर्दी आते ही आपकी नाक बंद और गला खराब हो जाता है? इतना पॉल्यूशन बढ़ गया है कि सांस लेना भी इजी नहीं रहा है। ऐसे में आप क्या कर सकते हैं? सबसे अच्छी दवा होती है स्टीम थेरेपी। स्टीम लीजिए, लेकिन उसमें कुछ लीव्स नीम की और तुलसी की डाल दीजिए और ऐसा आप 5-7 मिनट स्टीम लेंगे तो देखेंगे आपका पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम, नाक, गला सब एकदम खुल जाएगा और एकदम खुल के आपको सांस आएगी। उसके बाद भी अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो आप होम्योपैथिक रेमेडी हेपर सेल्फ 30 ले सकते हैं। ये तब लेनी है आपको जब आपको ठंड से कपकपी सी आए और बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज हो, तो इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। ऐसे ही शानदार टिप्स के लिए हमारे चैनल आरोग्य वर्ष को फॉलो करें। थैंक यू।